नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है क्यों आर्यष्टि ज्ञान चैनल में। आज आप लोग को हम बताने वाले हैं कि अब आपका मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है, कोई भी सॉन्ग बजा रहे हैं तो धीमे बज रहा है या मूवी देख रहे हैं तो धीमे चल रहा है, तो इस साउंड को आप कैसे, जैसे आप नया फ़ोन लिए थे उस तरह कैसे बनाएं। तो चलिए आज आप सही वीडियो पे आए हुए हैं, तो चलिए आपको आज बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, अन्यथा आप लोग को समझ में नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको जहाँ भी आपका मोबाइल सेटिंग होगा उसको ढूंढ लेना है। तो मेरे में यहाँ पे है, तो इस पे टैप कर लें। टैप करने के बाद यहाँ पे देखिए सर्च दिया हुआ है, सर्च दिया हुआ है, चाहे यहाँ साउंड एंड वाइब्रेशन यहाँ पे दिया हुआ है। ये आप में नहीं होगा तो यहाँ से सर्च करके भी मंगा सकते हैं। यहाँ पे साउंड लिखेंगे ना, साउंड लिखेंगे तो साउंड एंड वाइब्रेशन आ जाएगा, तो इस पे टैप कर लेना है। टैप करने के बाद ये मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, इस चारों ऑप्शन को फुल कर लेना है। तो चलिए हम फुल कर लेते हैं। फुल कर लेने के बाद उसके बाद वीडियो और आगे का ट्रिक बताने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि एक एक लाइक हम लोग को वीडियो बनाने में मोटिवेशनल होता है, उत्साहित महसूस होता है, खुशी महसूस होता है। तो चलिए वीडियो आगे का शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऊपर साइड में डू नॉट डिस्टर्ब लिखा हुआ है, इस पे टैप कर लें। टैप कर लेने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए डू नॉट डिस्टर्ब है, ये आप में ऑन होगा इस तरह, तो इसको बंद कर लेना है, क्योंकि इससे भी आपका साउंड स्लो मोशन में आ जाता है। तो और एक आप लोग को और बताते हैं, इससे नहीं हो रहा है तो एक आप लोग को और बताते हैं। तो सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर खोज लेना है। तो प्ले स्टोर जहाँ भी होगा खोज लेना, मेरे में यहाँ पे है, तो इस पर टैप कर लें। टैप करने के बाद सर्च वाला आइकन पे टैप करके लिखना है। यहाँ पे लिखेंगे सर्च वाले पे वॉल्यूम बूस्टर, तो लिख लेते हैं। तो वॉल्यूम बूस्टर लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे देखिए वॉल्यूम बूस्टर है ये वाला, तो इस पे टैप कर लें। टैप करके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। मेरे में क्योंकि डाउनलोड है, तो चलिए आप लोग को ओपन जब हो जाएगा तो आ जाना है, तो आ जाएंगे अपने इंटरफेस पे। तो यहाँ पे देखिए मेरे में है वॉल्यूम बूस्टर, तो इस पे टैप कर लेंगे। तो सोच रहेंगे आपकी फुल स्क्रीन में खुले इसका ऐप, तो नहीं, ऐसा नहीं होता है, ये ऐसा ही बस है। पहले देखिए ऊपर साइड में यहाँ पे देखिए सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पे टैप कर लेंगे। टैप करने के बाद यहाँ पे देखिए सेटिंग लिखा हुआ है, इस पे टैप कर लेंगे। टैप करने के बाद यहाँ पे देखिए मैक्सिमम ऑलवेज बूस्ट, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, इस पे टैप कर लें। इसमें देखिए 60 से ज़्यादा आपको नहीं करना है, आप 50 कर सकते हैं, 40 कर सकते हैं या 60 कर सकते, 60 से नीचे 70 नहीं कर सकते हैं। अगर 70 करेंगे तो आपका स्पीकर फटने का चांस हो जाएगा। तो हम कर लेते हैं 50 पे मेरा है, तो 50 से, चलिए 60 पे कर लेते हैं। 60 पे कर लेने के बाद उसके बाद एक बार बैक आ जाना है। बैक आने के बाद इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अगर ये वॉल्यूम आप में कम होगा तो इसको 100 कर लेना है, वॉल्यूम पे वाला को 100 कर लेना है। यहाँ पे बूस्ट लिखा हुआ है, इसको पहले आपको अपना पहले 20 करना है, 20 करना है। तो 20 करके आप साउंड में कोई भी गाना या सॉन्ग बजा के देख लेना। तो अगर आप में इतना ही पे ठीक है तो बस रहने देना, नहीं तो अन्यथा आप 10 और बढ़ा सकते हैं, 30 कर लेना, 30 कर लेना। अगर इतना पे आपका नहीं साउंड क्लीन आ रहा है
तभी भी आप 10-10 करके बढ़ा सकते हैं। तो मेरे में इतने पे ही ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इससे कुछ भी सीखने को मिले होगा, तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट में थैंक्स ज़रूर लिख दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखिएगा।